उल्टी घूमने लगी है अचानक। क्या? हाँ। आज हम देखने आए थे वर्लपूल की वॉशिंग मशीन और इसमें आप देख सकते हैं कि किसी ने कैपेसिटर चेंज किया है और कैपेसिटर देखिए दूसरा लगा हुआ है, वर्लपूल का ओरिजिनल नहीं लगा हुआ है। उसकी वजह से क्या हो रहा है कि इसमें बहुत ज़्यादा नॉइस आ रही है और इसमें और कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस कैपेसिटर की दिक्कत है। क्योंकि इसमें और अगर इस मशीन में क्या होता है, वर्लपूल की मशीनों में अगर आप दूसरा कैपेसिटर लगा देंगे तो नहीं चलेगा। ये देखिए, ऐसे ही घूमी उसके बाद ऐसे घूमी। यही प्रॉब्लम हो गई है। ये तो आप कैपेसिटर ऐसे चेंज घूम कर रही थी देंगे, फिर ऐसे सिंपल उल्टी सी घूमने है, लगी उसमें अचानक। फिर वो क्या? प्रॉब्लम हाँ। रिसॉल्व हो जाएगी। इसमें कोई बहुत बड़ा इश्यू यूं नहीं घूम है। रही थी ये फिर एकदम ही सिर्फ उल्टी मोटर घूम से गई। आवाज़ आ रही है और उसकी कैपेसिटर चक्कर चेंज में तो वो करने के गिर बाद ये गई। एक सारी मिनट आवाज़ सही हो निकालूंगा। जाएगी।